बंदर आइसक्रीम खाने की जिद करता है तो बाप मना कर देता है। बंदर बहुत गुस्सा हो जाता है और कोई सस्ती चीज नहीं खाता। फिर बंदर बाप को चकमा देकर भाग जाता है और आइसक्रीम के फ्रिज पर चढ़कर बहुत सारी आइसक्रीम खाने लगता है। बाप अपना सामान लेकर चला जाता है। फिर दुकान बंद होने का समय हो जाता है और अंकल ताला लगा देते हैं। बेचारा बंदर सर्दी में कांपने लगता है। तभी बाप इधर उधर देखता है तो उसे बंदर नजर नहीं आता। वो बात को समझ जाता है और भागता हुआ दुकान का गेट खोलने लगता है। जब गेट नहीं खुलता तो तोड़कर अंदर घुस जाता है और अपने बेटे को ढूंढने लगता है। बेचारा बंदर बर्फ में जम जाता है और बाप उसे उठाकर घर ले आता है। फिर बाप गर्म पानी लेकर बर्फ के ऊपर डालता है, लेकिन बर्फ नहीं पिघलती। आखिरकार हथौड़े से बर्फ को तोड़कर अपने बच्चे को बचा लेता है, लेकिन किसी ने इस बाप के लिए एक लाइक नहीं